हेलो दोस्तों, आज मैं लाया हूँ रिपेयर करने के लिए Redmi Y2 सेट। इसका जो प्रॉब्लम है, इसमें चार्जिंग प्रॉब्लम है। इसको चार्जिंग जैक कैसे चेंज किया जाता है मैं दिखाने वाला हूँ आज। इसका मॉडल है Redmi Y2, तो इसका चार्जिंग जैक कैसे चेंज किया जाता है आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। दोस्तों, मैंने सेट को ओपन कर लिया है। अभी नीचे वाला जो स्क्रू है उसको खोल लेते हैं। दोस्तों, इसमें पानी गया हुआ है इसलिए ख़राब हुआ है, इसलिए इसको चेंज करना पड़ेगा। चेंज करने से सॉल्यूशन, चार्जिंग का सॉल्यूशन हो जाएगा। तो अभी देखते हैं चेंज करके। नेटवर्क का जो वायर है इसको डिस्कनेक्ट कर लेते हैं। इसको भी डिस्कनेक्ट कर लिया। दोस्तों, मैंने चार्जिंग जो पीसीबी है उसको निकाल लिया है। अभी इसका जो चार्जिंग जो सॉकेट है इसको चेंज करेंगे, रिप्लेस करेंगे। तो कैसे रिप्लेस किया जाता है पहले दिखा लेता हूँ आप लोगों को। रिप्लेस करने का पहले क्या क्या करना पड़ेगा, क्या प्रोसेस करना पड़ेगा, इसको दिखाएंगे हम। दोस्तों, सॉकेट को रिप्लेस करने का पहले सॉकेट को, जो नया सॉकेट है उसमें रीसोल्डर कर लेना पड़ता है। इसलिए क्या करेंगे हम लोग, थोड़ा सा पेस्ट, जो नया सॉकेट है इसमें थोड़ा सा पेस्ट लगा लेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पेस्ट लगा लिया है। और जो पीसीबी है इसमें भी थोड़ा सा पेस्ट लगा लेना है। पीसीबी में भी थोड़ा सा पेस्ट लगा लेना है। पीसीबी को साइड में रखते हैं और जो चार्जिंग सॉकेट है नया वाला, इसमें रीसोल्डिंग करना पड़ेगा। रीसोल्डिंग करने के बाद उसको बैठाना पड़ेगा। देखिए दोस्तों, मैंने सॉकेट को रीसोल्डर कर लिया सही से। जो है एसएमडी को ऑन कर लेना है। एसएमडी अभी 362 में है या R3 में है। अभी जब एसएमडी रेडी होगा इसमें से एक साउंड आएगा। रेडी हो गया है एसएमडी। अभी हम लोगों का क्या करना है, जो पुराना वाला जैक है उसको एसएमडी का मदद से उतार लेना है। मैंने तो पहले ही पेस्ट इसमें डाल दिया था।
तो ख़राब वाला जैक था वो मैं उठा लिया हूँ, इसको निकाल लिया गया है। अभी जो नया जैक है इसमें डालेंगे। ये नया वाला जैक है, इसको डालने वाला हूँ मैं। तो अभी थोड़ा सा पेस्ट इसमें लगा लेते हैं। मैंने थोड़ा सा पेस्ट लगा लिया। पेस्ट लगाने के बाद दोस्तों थोड़ा सा सोल्डिंग कर लेते हैं इसमें, ये लाइनिंग को। अभी क्या करते हैं, जो नया वाला जैक है इसको सही जगह में प्लेस करना है। अभी एसएमडी का मदद से इसको बैठा लेना है सही से। एसएमडी को रेडी होने देते हैं पहले। दोस्तों क्या करते हैं, ये जो अभी एसएमडी का मदद से इसको प्लेस किया है, इसमें थोड़ा सा रीसोल्ट करके सही से रीसोल्ट कर लेते हैं। दोस्तों इसको सही से रीसोल्ट किया गया है, तो सही से रीसोल्ट किया गया है। अभी जो पीसीबी है, जो चार्जिंग पीसीबी है, इसको सेट करके देखते हैं चार्जिंग सही से हो पाता है कि नहीं। दोस्तों अभी चार्जर को कनेक्ट करके देखते हैं इसमें चार्ज कनेक्ट हो पाता है कि नहीं। मैंने चार्जिंग जो सॉकेट है उसको तो रिप्लेस कर दिया। अभी चार्जर को इन करके देखते हैं इसमें चार्जिंग कनेक्ट हो पाता है कि नहीं। देखिए दोस्तों, इसमें चार्जिंग ब्लिंक करना स्टार्ट हो गया है। ये जो लाइट देख पा रहे हो आप, क्योंकि बैटरी इसमें ड्राई है, थोड़ा देर वक्त लगेगा चार्जिंग होने में। देखिए जो चार्जिंग का लाइट होता है वो देखिए कनेक्ट हो गया है ऑलरेडी। अभी देखते हैं चार्जिंग बार शो होने में कितना वक्त लगता है। अभी तो रेडमी लिख के आ गया है। देखिए दोस्तों, इसमें 0% चार्ज है। अभी धीरे धीरे इसका चार्ज इंक्रीज़ होने लगेगा, क्योंकि इसमें जो सॉकेट लगा हुआ था वो ख़राब हुआ था। सॉकेट चेंज कर दिया गया है। अभी तो चार्ज 0% शो कर रहा है। थोड़ा देर बाद देखते हैं इसमें चार्ज हो पाता है कि नहीं। सेट का चार्जिंग बराबर ओके हो गया है। अगर मेरा वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आप लोगों का सब्सक्राइब से मेरा चैनल आगे बढ़ेगा। प्लीज़ दोस्तों।
थैंक यू दोस्तों।